जब आपको हिचकी आती है तब आप क्या करते हो? पानी पीते हो और आपकी हिचकी चली जाती है। लेकिन क्या हो अगर मैं कहूँ कि एक इंसान ने हिचकी आने पर 1 ग्लास नहीं, 2 ग्लास नहीं, 1 लीटर नहीं, 5 लीटर भी नहीं, बल्कि पूरे 10 लीटर पानी पिया और फिर भी उनकी हिचकी नहीं रुकी। मैं बात करी हूँ चार्ल्स ऑस्बर्न की, जिनकी हिचकी 1922 में शुरू हुई और 1990 में बंद हुई, यानी पूरे 68 साल तक। ओ माय गॉड। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि हिचकियाँ क्यों आती हैं? जल्दबाजी में खाना खाने से, नर्वस होने से, या फिर कुछ लोग कहते हैं कि जब कोई हमें याद कर रहा होता है तो हमें हिचकियाँ आती हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि हिचकियों का संबंध हमारे एनवायरनमेंट के टेम्परेचर से भी है, यानी कि टेम्परेचर में कोई भी सडन चेंज की वजह से हिकअप यानी हिचकियाँ आती है।